Is sir there? Malay sir? Can we see him? I can't see him actually. Yeah, I'm very much there. Okay, sir. Great, great. इतनी खूबसूरत बातों को आगे बढ़ाते हुए श्रीधरम जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका आपने इतनी खूबसूरती से इस फीडबैक सेशन को मॉडरेट किया और आप सबकी जो बातें थी उसको ध्यान में रखते हुए नाउ आई थिंक दिस इज द 49th सेशन ऑफ डे 12 ऑफ आर रिफ्रेशर कोर्स ऑन cinema, society and education. And before we go into the valedictory session, this is the last lecture and official session. Friends, before introducing our very respected next speaker, I would want to share a small and a very important thing that, our next speaker, Dr. Malay Neerav, he is into COVID. He's suffering from COVID. And it was such a great gesture on his part that he has agreed to, honor us with his lecture. And he's still, main aap se ek thodi si baat ye isliye share karungi ki because we need this kind of positive perspective, you know, and itni urja humne positivity ki baat ki aur mujhe lagta hai jab maine sir se baat ki aur sir ne kaha ki nahi maine ppt bhi I am going to manage, I am ready with everything, to mujhe itni urja mili sir ki us baat se. So sir, we are extremely honored and we are really thankful to have you here amongst us. And before calling sir, I'm just going to give you a brief brief introduction. Sir ka introduction to he's been into so much of his work is so renowned. Sir is Dr. Malay Neerav is the head of the Department of History, an associate professor at St. Stephen's College, Delhi University. And sir will be talking to us today on cinema as a pedagogical tool, aesthetics, emotions, and reflections. Sir is an experienced and accredited sports analyst with a demonstrating history of working in the international broadcast media and industry. sir, Dr. Malay Neerav is an alumnus of St. Stephen's College and also the prestigious School of Oriental and African Studies, University of London, which we all know as SOAS. Dr. Neerav has distinguished himself as an academician pursuing interdisciplinary studies in history, sociology, and psychology, as well as an ace broadcaster and broadcast journalist. He's specialized in health, environment, and sports. I'm sure you people must have seen him on various debates. He has served as a consultant editor to the BBC World Service and a senior analyst for several other media groups, including Prasar Bharati, Zee Media, and Network 18, to name a few. Sir is specialized in the history of ancient India, and sir has an extremely brilliant and an excellent academic record. Sir has worked on his research has been on untouchability in ancient India. Dr. Neerav was awarded the Felix Scholarship for Research and Teaching at the University of London. Sir has done a pioneering work, and that's one of my favorites, sir, that on the proliferation and segregation of untouchable castes in North India between 600 and 1200 AD. Besides having published several papers in reputed journals, Dr. Neerav has been invited by many universities abroad to deliver lectures, including the University of Cambridge, University of London, University of Wisconsin, USA. He has also delivered lectures on study skills for distance learning undergraduate programs at London School of Economics and Political Science. Sir has worked as a consultant editor to the World Bank and has edited several volumes dealing with different environmental issues in India. He has been teaching history and mass communication at St. Stephen's College, University of Delhi. He heads the Department of History. Overwhelmed. Sir, kuch keh rahe hain aap?
main keh raha hu, I am overwhelmed. I think that is enough. And nahi sir, we are really honored to have you, the kind of work that you have done. I just want to add to it, sir, a little bit that, you have been holding joint charge as the joint dean of students' welfare and media coordinator of the University of Delhi for nearly 3 years. So, sir doesn't have just academic achievements. Sir has also been an accomplished administrator also. He served on various administrative posts also. Sir has been a senior sports journalist and analyst also, and he has the distinction of covering many international events, including Olympics. And sir's voice and style as the sports program producer of BBC is still remembered and cherished by his listeners all over the world. Since sir ne mujhe rok diya hai, so with this very short and brief introduction of Dr. Malay Neerav, I invite sir to please grace us with his presence and his lecture. And this is the 49th session of day 12. Or sir, we are really honored that ki aapne aisi sthiti mein bhi jab aap is pareshani se guzar rahe hain, tab bhi aapne jo hai hum logon ko honor kiya, sir. So आपने मेरी पहचान कराने की कोशिश की है, पता नहीं मैं उसके लायक हूँ भी या नहीं हूँ, मगर एक बात जरूर है कि मेरे साथी और बड़े आदरणीय साथी जो इस कॉलेज से जुड़े रहे हैं, जब उन्होंने मुझसे कहा, well, I didn't have any option but to say yes to their very kind invitation, and I'm very thankful to you, Dr. Gyan Dosh Jha, the principal, and others who have organized it, for having given me an opportunity. As Movin has told you, I have been suffering from COVID, and though it is the stage where I have almost recovered, but they say that corona doesn't leave you very easily, so I'm still waiting for my report to get negative, but the good part is that I'm here before you, and it is my proud privilege to be meeting all of you, my colleagues from different parts of the country. Mujhe atyant harsh aur gaurav ka ehsaas is waqt ho raha hai ki main apne sahyogiyon ke saath, अपने कोलीग्स के साथ, अपने शिक्षक, अपनी शिक्षक बहनों और बंधुओं के साथ इस वक्त यहाँ पे आपसे मुखातिब हूँ। जब मुझसे ज्ञानतोष भाई ने ये कहा, और ज्ञानतोष भाई को ये अधिकार है कि वो मुझसे मुझे हुक्म दे सकते हैं, तो उन्होंने कहा, देखिए आपके ज्ञान तो मैंने कहा कि इन्होंने कहा कि देखिए आपके पास कोई विकल्प नहीं, आप मना नहीं कर सकते, बोलना तो है ही। अब जब कोई ऐसी बात कहे तो जिम्मेदारी और बढ़ जाती है, यू नो। आई वाज थिंकिंग एज टू हाउ कैन आई डू समथिंग व्हिच कैन हेल्प माय कोलीग्स ऑल ओवर द कंट्री, एंड व्हाटएवर आई हैव एक्सपीरियंस्ड इन द लास्ट फ्यू इयर्स, एम आई क्लियरली ऑडिबल टू ऑल ऑफ यू? Yes, sir. Loud, absolutely clear, sir. Please go ahead. If there's any problem, please let me know, because sure. we have to live with the vagaries of the internet connectivity. So I want to apologize to you. मैं पहले ही माफी मांगता हूँ। अगर ये इंटरनेट देवता हमारे साथ देने से कभी मना कर दें, इंकार कर दें, तो आप हमें माफ करिएगा। You see, my whole when I was told about cinema and society and other things, that when Gyantoshi told me about this, I was thinking that what should I be doing whereby I can share my experiences with you as a teacher in the changing world. You see, as we all know, change is the only constant. Parivartan ka nityatva hi jivan ki ka shashvat satya hai. Nitya parivartan agar hum swikar karne mein vifal hote hain, तो इसका मतलब है कि हम अपनी जिंदगी के क्रम विकास के महत्व को अनदेखा कर रहे हैं।
ये बात है। तो मैंने एक शिक्षक के रूप में और एक तथाकथित एलीट इंस्टीट्यूशन के शिक्षक के रूप में, जहां पूरे देश से चुनकर सर्वश्रेष्ठ माने जाने वाले छात्र आते हैं, उनको पढ़ाकर जो अनुभव किया मैं आज आपसे साझा करना चाहता हूं। वी आर गोइंग थ्रू अ पीरियड ऑफ चैलेंज। ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी चुनौती का समय है। चुनौती ये है कि जब मैं विद्यार्थी था या जब मैंने पढ़ाना शुरू किया, उस वक्त के समय को जब याद, उस वक्त को जब याद करता हूं, आई फील दैट द चैलेंज टुडे बिफोर अस इज हाउ टू कीप आवरसेल्व्स रेलेवेंट इन द क्लासरूम। वी कैन नॉट सर्वाइव मियरली एज डिसेमिनेटर्स ऑफ इंफॉर्मेशन। We cannot just go and share information and come out and say that, look, this is what I have done. Because the term lecture has become anachronistic. Ye jo term hai lecture or lecturer, ye vyakhya aur vyakhyata, ye kal kothri mein sama chuka hai. अब इसका जो वास्तविक रूप है वो वही है जो इसका शब्दार्थ है, भावार्थ नहीं, शब्दार्थ। मतलब आपको व्याख्या करनी, आपको व्याख्या के लिए ही वहां जाना है। यू हैव टू गो टू एक्सप्लेन, नॉट टू प्रोवाइड इंफॉर्मेशन। इफ यू प्रोवाइड इंफॉर्मेशन यू विल बिकम इररेलेवेंट बिकॉज द इंफॉर्मेशन इज अवेलेबल एट द फिंगर टिप। इन आवर डेज any teacher who had the latest information was considered to be the most brilliant teacher. Today, that information is available with everyone, with each one of us. We can access it. The students have it before you have it. So the challenge lies in keeping yourself relevant. The challenge lies in seeing to it that you don't get fossilized. हमें जीवाश्मीकृत नहीं होना है, हमें शिक्षण को आगे ले जाने के लिए उसको एक नई दिशा देनी। इसी को ध्यान में रखते हुए इस छोटी सी भूमिका से मैं अपनी बात पे आता हूं। मैंने ये सोचा कि एक शैक्षणिक औजार के रूप में सिनेमा को हम कैसे या फिल्म को हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, और इसमें कई बातें ऐसी होती हैं, जैसे मैंने जो टाइटल में कहा है, एस्थेटिक्स, इमोशंस एंड रिफ्लेक्शंस, सौंदर्य बोध, भावना और प्रतिबिंब, इन तीनों का मिश्रण किस प्रकार से हमारे शिक्षण को और शिक्षण पद्धति को विद्यार्थियों के लिए प्रासंगिक बनाए रख सकता है, यही हमारा आज का विषय है। आशा है आपको कुछ जानकारी देने में मैं सफल हो पाऊंगा। Can we all see the screen? Is it? Is the screen clear to all of you? Can everybody see? Amit? Clear hai Mubin man. Okay, Arvind ji. Okay. Yes, sir. Please go ahead. Yes. Right. Just a sec. Give me half. Give 5 seconds, okay? It's okay, sir. Please. No problem. Mm-hmm. Okay. Cinema. What exactly? How exactly can we define cinema in the best possible way, in the easiest way? Well, I thought of it in perhaps yesterday, whole day I was thinking, how exactly can we do this? And you know, when you come to defining something, it becomes extremely difficult for you to do it. Because definition, paribhasha, जब परिभाषा परिसीमन का ही दूसरा नाम,
आपके विचारों के परिसीमन, उसको बिल्कुल आप सहेज कर छोटे से छोटा किस तरह से कहें कि आप उसको परिभाषित कर पाए. So I thought that this could be one of the better ways of saying it, storytelling in audio-visual mode, right? Now, having said that, I want all of you to watch this little film. Thank you.
Well, it was a clip from the film Up depicting married life. Now, this 5-minute sequence is a roller coaster of emotions. You saw how emotions help you capture the consciousness of your own self and the people who are watching along with you or who are being watched. There are several things which happen. Colors play a big part in depicting several aspects of their married life. You saw how the hair turned from black to white. You saw how the adventure book remained the same. You saw how little happiness was shared throughout the life that was a married life. Ellie lived a wonderful life with Carl, regardless of not having a baby or an adventure. But they were both content. And she was content with her life, so she could end it there, but she gave Carl her brook, knowing that the story wasn't over. Kahani abhi khatm nahi hui hai. Look, what I was trying to tell you here is learning and aesthetics. Learning ke saath saath jo aesthetics hai, saundarya bodh hai, wo jo hamari consciousness hai, aur jo hamare emotions, hamari bhavanaen hai, unko wo kis prakar se isko wo ek film ke sahare hum isko kis tarah se dikha kar aur phir usko shikshan ka ek aisa madhyam bana sakte hain. How can you make it into a pedagogical tool which leaves a lasting impression on the mind of the student, of the learner, who is a viewer, who is a part of this entire exercise as much as you are? This is where the classroom has changed from a give and take mode to an exchange mode. This exchange mode is not only an exchange between you and the student, it is also an exchange between you and your other self. You are forced to think, you're forced to innovate. Aap kaun hain, kahan se aaye, kya hain, jo aap kar rahe hain, kya uska prabhav ho raha hai students par, chhatron par, seekhne walon par, kya unhone dekh kar kuch seekha, kuch jana, kuch samjha? Aap kitne bore hue isko dekh kar, ya kitni der tak aapki nigahein is par tiki rahi? Maine ek lambi clip chalai thi aapke liye. कितने लोग बीच में छोड़कर चले गए? ये वो बातें हैं जो हमें बताती हैं कि हम अपने आप को प्रासंगिक किस प्रकार से बनाए रख सकें। आइए एक और छोटा सा सीन आपको दिखाते हैं। Consciousness and emotions, when we talk about it and learning and aesthetics, I think this is one of the best examples that I could come through. That's not my father. It's just my reflection. No. You see, he lives in you. Who you are, and so forgotten me. Look inside yourself, Simba. You are more than what you have become.
You must take your place in the circle of life. How can I go back? I'm not who I used to be. Remember who you are. You are my son and the one true king. Remember who you are. No, please, don't leave me. Remember. Father. Remember. Don't leave me. This was a clip from the film Lion King. And you saw this powerful scene, the raw emotions of Simba as he talks to a reflection of his father. He's not willing to believe that he is his father. Usse lagta hai mera pita ye nahi hai. Lekin uska pita usse kehta hai ki tum mujhe bhool chuke ho. Tum ye bhi bhool chuke ho ki tum kaun ho. उसको वहां से जब आप आगे बढ़ते हैं तो उसको रफीकी बताता है कि देखो भाई ये जीवन है, चीजें होती रहती हैं और अतीत से हमें सीखना है. यू लर्न फ्रॉम द पास्ट. माई कोलीग्स एंड फ्रेंड्स, दोज ऑफ यू हु आर इंग्लिश स्पीकिंग, यू कैन रीड इट ऑन द स्क्रीन, बट आई एम एक्सप्लेनिंग इट फॉर माई colleagues who would prefer it in Hindi. I wish I knew more languages, but I'm afraid I don't. So those of you who are from the English speaking areas, you can look at the screen and I'll explain it. To wo kehta hai ki tum bhool chuke ho, tum kaun ho. Wo kehta hai Rafiki usse ki bhool jao, ye sab aage chalo, purani baaton ko rehne do, but ateet se seekho aur ye seekho कि तुम कौन थे, कौन हो और कैसे जाने जाओगे. ये सीन हमें ये भी बताता है कि हमें अपनी अपना सामना खुद कैसे करना है. ये शिक्षक के लिए एक बहुत ही आवश्यक चीज है. और उसके बाद नकारात्मकता को कैसे हम अपने आप से दूर रख सकते हैं. और अगर हम नहीं दूर रखते हैं, अगर मैं ये सोच के यहाँ आया होता आज कि मुझे तो कोविड हो रखा है, अरे मुझे बहुत कमजोरी है, तो मैं आपके सामने बोल ही नहीं पाता. और ऐसा होने से हम अपने आप को कष्ट पहुंचा रहे हैं, अपने आप को हर्ट कर रहे हैं. ये जो बातें हैं इन्हीं को मैं कहना चाहता हूं आपको कि ये कॉन्शियसनेस के माध्यम से हम जब स्टूडेंट्स के सामने एक फिल्म और क्लिप को दिखाते हैं तो उसके सामने वो चित्र जब आता है तो वो समझ, उसकी जो समझ है, उसका जो चित्रण है, उसके मानस पटल पर जो चित्र उभरता है, उस चित्र को वो अपने मन में ऐसे बिठाता है कि वो जो पाठ है वो ज्ञान का रूप ले लेता है. दैट लेसन्स बिकम अ पार्ट ऑफ हिज नॉलेज. नाउ we come to the third aspect, emotions, role of emotions. What are the role of emotions? How do we understand the role of emotions? Well, first of all, the moment you see a film and you have an emotion overflowing in your mind, you start reflecting upon it. आपके मानस पर उस प्रतिबिंब को आप उतारते हैं जो आपकी भावनाओं से प्रतिबिंबित होकर वहां आते हैं. और ये जो पठन पाठन की प्रक्रिया है उसको आप एक तार्किक रूप से रैशनलाइज करते हैं. उसमें आपको पूरी प्रक्रिया को के पीछे का एक रैशनल दिखाई देता है. क्यों ऐसा किया जा रहा है, हम क्यों फिल्म दिखा रहे हैं, हम क्यों क्लिप दिखा रहे हैं. हो सकता है कुछ लोग यहां बैठे सोच रहे हो क्या बकवास कर रहा है ये आदमी, क्यों फिल्म दिखा रहा है. नहीं, ये सवाल जो आपका है उसी सवाल में ये जवाब भी है.
जो छात्र को मिलता है, ओहो मैं जो सीखने की प्रक्रिया है उसका उत्तर यहीं से ले रहा हूं, क्यों कि मैं अपनी भावनाओं को एक मूर्त रूप दे रहा हूं। आई एम कॉन्सेप्चुअलाइजिंग फीलिंग्स, आई एम क्रिएटिंग लास्टिंग इंप्रेशंस थ्रू मेमोरीज। मेरी याददाश्त जो है उसके आधार पे मेरे दिमाग में जो बात उतरेगी आज, जो ज्ञान का रूप लेगी, वो एक लंबे समय तक चलेगी। और उसके बाद जब तार झंकृत होते हैं तो विचारों का आदान प्रदान शुरू होता है। ये आदान प्रदान जैसा मैंने पहले कहा था टू लेवल्स पे होता है। दिस एक्सचेंज टेक्स प्लेस इन टू लेवल्स, वन बिटवीन योरसेल्फ, वन यू एज अ टीचर, यू एज अ लर्नर, यू एज अ डिसेमिनेटर, यू एज एन इन्फॉर्मर, यू एज एन एनालिस्ट, यू एज अ कमेंटेटर। दैट इज वन सेकेंड बिटवीन यू एंड द स्टूडेंट। द स्टूडेंट रेजेस हिज हैंड एंड सेज, सर हाउ इज इट रेलेवेंट व्हाट सिम्बा वाज टेलिंग? Is it not true that we have to get away from it? And then the discussion starts, and immediately you will not need to answer. You try it out in your class. I have done it so many times. The next fellow sitting next to him, dusra bachcha jo uske bagal mein baitha hoga, kya main batata hu tumhe, suno ab. Is tarah se ye jo ek vicharon ka adan pradan hai ye shuru hota hai. Aur is मैं इमोशंस भावनाओं से कैसे मानस पर, मनुष्य के मस्तिष्क पर अमिट छाप कैसे पड़ती है उसका एक उदाहरण मैं ये शिंडलर्स लिस्ट से एक छोटी सी क्लिप आपको दिखाई। जी सर। ये ऐतिहासिक एक नाटक है जिसमें कि ऑस्कर शिंडलर के मन में द्वंद है। उसने हजारों सैकड़ों लोगों को बचाया था, लेकिन उसको उसका अपराध बोध इतना उसके मस्तिष्क को झकझोर रहा था। उसको ये लगता था कि मैंने इतने पैसे जो बर्बाद किए हैं, अगर मैं थोड़ा और बचा लेता कुछ और लोगों की जानें बच सकती थी। और ऑस्कर शिंडलर के लिए 20,000 यहूदियों को बचाना ही पर्याप्त नहीं था। क्या इस दृश्य में हमने देखा? इस दृश्य में हमने देखा कि एक बेहतरीन इंसान है वो, ऐसी उसकी आत्मा की आवाज है। और नाथसियों ने चारों ओर कहर बरपाया हुआ है, और उस कहर के बीच भावनाओं का ये जो समंदर उसके दिल से उसके मुख के रास्ते निकल रहा है, ये किस प्रकार से इमोशंस को प्रकट करके लर्निंग की पॉसिबिलिटीज और एबिलिटीज को किस प्रकार से ये अफेक्ट करता है, ये हमने दिखाने की कोशिश की है। मैं कोशिश करता हूं कि मतलब 4 बजे तक का मुझे समय दिया गया है, इसलिए मैं कोशिश करूंगा कि 4 बजे तक खत्म हो जाए। लेकिन मैं मूबिन से क्षमा चाहते हुए ये प्रार्थना करूंगा कि अगर 10-15 मिनट मुझे और दे दें तो मैं सर अपनी बातें शेयर कर पाऊंगा। नहीं सर आप कंटिन्यू करिए, एक्चुअली हम लोग चैट बॉक्स में वो ले लेंगे क्वेश्चन आंसर सेशन। वो मैं चाहता हूँ क्वेश्चन आंसर ज्यादा हो, इसलिए मेरी कोशिश यही होगी जल्दी खत्म करूं। जी सर प्लीज कैरी ऑन, नो प्रॉब्लम। मैंने शुरू में आपसे एक बात कही थी कि जब रोल ऑफ इमोशंस की हमने बात की थी तो हमने कहा था सबसे पहला है कि ये जो सीखने वाला है उसके मस्तिष्क में प्रतिबिंबों को चिन्हित करने में बहुत उपयोगी होता है। इट लर्नर्स रिफ्लेक्शंस, यू नो द लर्नर स्टार्ट्स गेटिंग रिफ्लेक्शंस इन हिज माइंड आफ्टर वॉचिंग अ क्लिप। दिस इज कॉल्ड क्लिप मेथोडोलॉजी ऑफ टीचिंग, राइट? ही गेट्स दैट फीलिंग एट द बैक ऑफ हिज माइंड एंड द लर्नर इज लुकिंग एट रिफ्लेक्शंस। सो जस्ट यू आर ऑल मेमोरी, मेनी ऑफ यू वुड बी फेमिलियर where the father eventually supports his son after standing like the rock of Gibraltar before him and saying, look, you are a total waste. नहीं समझाते इंजीनियरिंग, बन भी गया ना तो बहुत खराब इंजीनियर बनूंगा पा। रांचो बहुत सिंपल सी बात कहता है, जो काम में मजा है उसे अपना प्रोफेशन बनाओ, फिर काम काम नहीं खेल लगेगा। अरे कमाओगे कितना उस जंगल में? अब बस टाइपन ज्यादा नहीं है लेकिन सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। 5 साल बाद जब अपने दोस्तों को गाड़ी खरीदते अपना घर बनाते देखोगे तो
अपने आप को कोसोगे। इंजीनियर बनके फिर स्टेट हो जाऊंगा, फिर जिंदगी भर आपको कोसूंगा। बेहतर यही ना कि मैं अपने आप को कोसूंगा। अरे हंसेंगे लोग, कहेंगे कि फाइनल ईयर में आके छोड़ दिया। वो अपने कपूर साहब कह रहे थे कि खुशकिस्मत हो कि तुम्हारा बेटा आईसीई में पढ़ता है, वो क्या सोचेंगे? कपूर साहब ने मेरे कमरे में एसी नहीं लगवाया था, मुझे आराम से सुलाकर वो खुद गर्मी में नहीं सोए थे। अपने कंधे पर बैठाकर कपूर साहब मुझे जुमे घुमाने नहीं लेके गए थे। उस सब आपने किया था अब्बा, आप क्या सोचेंगे फर्क पड़ता है? कपूर साहब क्या सोचेंगे इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। अरे मुझे तो उनका पहला नाम तक नहीं पता। फिल्म देख कर आए हो, ड्रामा कर रहे हो? बस पीछे परेशान है बेचारा, करे राजू जैसे कुछ कर बैठे तो फिर तो डिस्कशन ही खत्म हो गई ना। कुछ मत कहो साहबजादे से वरना छत से कूद पड़ेंगे। नहीं अब्बा, मैं सुसाइड नहीं करूंगा, आई प्रॉमिस। वो जो रांचो है ना, जिसे आप शैतान कहते हैं, उसने जबरदस्ती इसमें आपका और अम्मी का फोटो डलवाया। कहने लगा कि प्रॉमिस कर जब ऐसे स्टूपिड ख्याल आएंगे तो ये फोटो को देखने और सोचना कि इस स्माइल का क्या होगा जब ये तुम्हारी उधड़ी हुई बॉडी देखेंगे। तो अब मैं आपको कन्विंस करना चाहता हूं, पर ये सुसाइड की तलवार आपके सर पे लटका कर रही, क्या होगा अगर मैं फोटोग्राफर बन गया तो कम पैसे कमाऊंगा ना, घर छोटा होगा, गाड़ी छोटी होगी, पर अब मैं खुश रहूंगा। आई विल बी रियली हैप्पी। आपके लिए जो भी करूंगा दिल से करूंगा। आज तक मैंने आपकी हर बात सुनी है, आज बस एक बार मुझे अपने दिल की बात सुनने दीजिए ना प्लीज। अब अबा जाइए मत ना प्लीज। इसे वापस कर देना बेटे। तुम्हारा वो प्रोफेशनल कैमरा कितने का आएगा? इस लैपटॉप के अगेंस्ट आ जाएगा ना? अगर और पैसे लगे तो मांग लेना बेटा। नहीं समझ आप, स्टाइपन ज्यादा नहीं है। Okay, now I told you about rationalizing learning process. Now, let us move to the next role of emotions here through cinema in the learning process, teaching learning process, where I say that conceptualizing feelings is a part of this whole exercise of teaching through cinema. How the feelings are conceptualized. This is a beautiful example of that. मेरी बात का इतना बुरा मान लिया कि चले गए और लौट के भी नहीं देखा, एक बार लौट के भी नहीं आए। नहीं लौट के आपने बुलाया था, मुझे बुलाना चाहिए। मैं बड़ा हूं, मुझे बुलाना चाहिए। मैं बड़ा हूं, मैं सोचा मुझसे प्यार नहीं करता, मुझे अपना बेटा नहीं मानता। कैसे सोच ले तुमने ये? कैसे सोच के इन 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 हाथों से पहली बार तुम्हें उठाकर इस घर में लाया था। तुमने हमारा परिवार पूरा किया, हमारा हर एक सपना पूरा किया। कैसे सोच के तुमने क्या? आप प्यार नहीं करते, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं बेटे। आप प्यार नहीं करते, बस बस कह नहीं सका। इन 10 सालों में हर दिन हर पल मैंने तुम्हें कितना याद किया, इतना याद किया कि
जी चाहे कि मैं तुम्हें गले लगाकर कह सकूं कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूं। How feelings are conceptualized at the end of the viewer, जो भावनाएं हैं उनको किस प्रकार से जो देख रहा है उसको अपने मस्तिष्क में उस प्रतिबिंब को उस छाया को के आधार पर किस प्रकार से वो एक पूरा घटनाक्रम कहना उचित नहीं होगा, एक पूरा जो पटचित्र है या चित्रपट है उसको किस प्रकार से खोलता है, कैसे भावनाओं से कॉन्सेप्ट्स का जन्म होता है, इसका ये एक सफल उदाहरण हमारे हमने इस चित्र के सामने से आपको चित्र के माध्यम से आपको बताने की कोशिश की है। और इसके बाद जो है हम बात करते हैं कि जो विजुअल क्लिप्स हम दिखाते हैं वो शिक्षण के क्षेत्र में हाउ इफेक्टिव आर दीज पेडागॉजिकल टूल्स राइट। नाउ आई विल जस्ट एक्सप्लेन टू यू क्विकली, व्हेन यू आर सीक्वेंसिंग सिमिलर पेजेस ऑफ अ स्टोरी राइट, यू नो स्टोरी बुक वन आफ्टर अनदर, दिस टू इज superfluous, take it out, it's an error of my part. जब आप एक स्टोरी बुक चित्रों के सहारे एक तस्वीर बना रहे हैं, तस्वीर के सहारे एक कहानी बना रहे हैं, लिख दिखा रहे हैं, तो उसमें सीक्वेंसिंग बड़ी जरूरत होती है कि किसके बाद क्या दिखाया जाए, और उसी से शिक्षकों का और छात्रों का दोनों के जो विचारों में जो एक उत्तेजना पैदा होती है, जो सीखने की चाहत पैदा होती है, यहीं से आती है, और इससे बहुत आसानी से विचारों का आदान प्रदान हो जाता है। यहां तक हो जाता है कि अगर आपके पास कोई भाषा नहीं भी है, ये इसके लिए भाषा का बंधन नहीं है, बिन बोलते फिल्म भी आपके ऊपर हमें छाप छोड़ सकती है। और इसके कारण जब हमने ऐसे चित्र, मैंने अपने जीवन में अनुभव किया है, मैं एक सोशल फॉर्मेशंस में एक पेपर में है हमारा हिस्ट्री का, उसमें मैं प्री हिस्ट्री पढ़ाता हूँ, तो वो एक ऐसा काल है जिसके बारे में जो साक्ष्य हैं वो लिखित नहीं है, आप सब बहुत लोग जानते होंगे। तो जब मैं पढ़ाता हूँ तो मैं सोचता हूँ कि इनका ध्यान किस प्रकार से ऐसी चीज़ों पर ले जाया जाए जहाँ ये सोचें कि हाँ ये चीज इस जमाने में जो हुई उसकी आज प्रासंगिकता क्या है। तो शिक्षक और छात्र के बीच में एक जो तार जुड़ता है उसमें इसकी बड़ी भावना इन चित्रों की इन क्लिप्स की बहुत महत्ता होती। नाउ देयर इज अ फंक्शनल कॉम्प्लीमेंटैरिटी बिटवीन द पार्टिसिपेंट्स द टीचर्स एंड द लर्नर्स। द टीचर्स परफॉर्म वन फंक्शन, द लर्नर्स परफॉर्म द अदर फंक्शन, एंड दिस is what we call the functional complementarity. So, you know, this is where this really helps us a lot. Now, let us look at this new, the other aspect, aesthetics. Aesthetics and emotive impressions. Images and sound create aesthetic and affective impressions through direct communication with the viewer's sense, even when the viewer does not consciously attend to them. Let me give you an example. Har vyakti kis prakar se kisi bhi saman chitra aawaz par kaise uski pratikriya hogi, ye pehle se nahi bataya ja sakta. Context bada important hai. What is the context in which, for example, let me give you an example and you will all appreciate it. A sudden loud bang, boom, आवाज हुई. When this loud bang takes place in a comedy, it elicits laughter. पूरा हॉल हंसने लगता है. लेकिन जब ड्रैकुला में ये loud bang होता है अचानक, या 20 साल बाद में जब ये आवाज आती है horror movie में,
तो डर भय व्याप्त हो जाता है। तो जो स्टाइलिस्टिक डिवाइसेस हम यूज करते हैं फिल्म में, उसका जो असर होता है वो बहुत बहुत तगड़ा असर होता है, वो छात्र के दिमाग पे एक अमिट छाप छोड़ता है। इस बात को ही मैं दिखाना चाहता हूं, और ये छोटी सी क्लिप है, देखें आप। लेडीज एंड जेंटलमैन, इससे पहले कि मैं आज का प्रोग्राम पेश करूं, मैं आपको एक 15 साल पुराना गाना सुनाता हूं, इस प्रार्थना के साथ कि मेरी आवाज उन कानों तक पहुंच जाए जो कभी ये गाना मेरे साथ गाते थे, मेरे अपने भाई। Stylistic devices. Whenever a film is shown, there are stylistic devices on orientation of the viewer in experiencing emotions is affected by these stylistic devices. There are simple features like brightness, how bright, how dark, colorful, how colorless, loud, quiet, how fast, how slow, how smoothness. These are known as simple features or low features. Now, there has been a debate going on all over the world amongst the psychologists whether these simple features are more important or the abstract features are more important. This is how it has been. So, the abstract features were high-level features. For example, beauty, complexity, familiarity, interest, pleasantness, predictability, understandability, all these are high level features. Now, how do you go about it? How do you know that the low level features or the high level features, which would be more important? This is what they say, that, well, there are some mostly abstract complex features like familiarity, interest, pleasantness, etc., which are important, but there are some other simple features which are perhaps more important than the abstract features. So just watch this. एक बात रह जाएगी, फिर तेरे बच्चों को कहानी नहीं सुना सका मैं। कुछ नहीं होगा जय, तुम ठीक हो जाओगे। लेकिन दुरु, तुमने हमारे दोस्ती की कहानी जरूर सुना ना, ये कहानी तो नहीं भूलेगा ना। कैसी बातें कर रहे हो तुम? Now, let us have a quick look at the abstract features. Abstract features through this movie. Coming before you.
And these abstractions are mostly complex, as I told you earlier. Just see this clip from the film Bazaar. I wonder how many of you have seen it, how many of you remember it. In fact, I don't mind saying that once when I really thought that I was, main kitna bada moorkh hoon ki main cinema hall mein baith ke ro raha hoon, wo isi film mein hua tha. Aap bhi dekhein. अम्मा पाशा हमसे ये नहीं होगा. आप बोले तो हम कोई दूसरा काम कर लेंगे, लोगों की गुलामी करेंगे, नौकरी कर को अपनी इज्जत को बट्टा लगाएंगी. लोग क्या कहेंगे, कैसे कैसे नामा देंगे. नहीं बेटी, हमारे खानदान में तो नौकरा रखते हैं, नौकरी नहीं करते. नौकरी तो छोटे लोग करते हैं. मान जाओ बेटी, किसी को खबर इच नहीं होगी और अपनी इज्जत भी बच जाएंगी. जिसम बेचने से आपकी इज्जत नहीं जाएगी क्या? किसी को कानो कान खबर तक नहीं होगी. तुम समझती हो मुझे ये सब कुछ अच्छा लगता है? दुनिया का कारोबार ही उलट गया है. नवाबी चली गई, वजीफा भी तो नहीं मिलता, और फिर इन्हों कोई काम भी तो नहीं करते. नवाब है ना, इज्जतदार है. बेटी तुम्हें हमारा सहारा हो, हम सबकी खातिर तुम्हें ये काम करना ही होगा. अम्मा पाशा मुझे जहर दे दीजिए, मैं मर जाऊंगी. Well, what was your emotive response after watching it? Are you feeling energized? Are you feeling tense? Are you feeling having a pleasant feeling? Are you having an unpleasant feeling? All this is going to affect your learning process. It is all about mood. We call it mood. So when a film is shown, what kind of a mood is there that you come out with? Are you energized? Are you tense? Are you pleasant? Are you unpleasant? Whatever is your mood is very, very important. It's very important. So now, this is another very famous clip, and I'll show you a short one here. I'll cut it out. But... Yeah. अरे क्या भाई, इतना इजी शॉट नहीं किया है. तू लेके बता ना, अभी ये शॉट देखना, सॉलिड कटिंग मारता हूँ. मेरी गोटी लिया साला, सड़ेला पाउडर भाई, उंगली सटक रही. मैं रानी को लेके देखा था. अरे ये रानी हाथ में नहीं आती है, रानी का ही लोचा है भाई. ओ सर भाई, अरे आओ, बहुत खुश लग रहे हैं आप. अरे गई बॉस. अरे क्या भाई, तुम भी यार. क्या यार, ये जगह क्या, ये गुड शॉट यार. वाह अब तो चैंप हो गया बॉस. अरे ले ये शॉट देख भैया, ये देख. अरे भाई क्या यार, फिर से मिस हो रही है यार. भाई ये काली वाली देखना, काली वाली. Well, now we come to emotions and images. You saw it. You watched it. What was your mood? Think about it. What will be the mood of the student? Think about it. The student has watched a clip. He's coming out of the classroom. What is the mood that he is carrying with him? That will determine how successful you have been. Well, now emotions and images. A prelude to rational thinking and education. See, the dreamer is provoked to reflect. It propels thinking ability. It exposes the learners to real life experiences. It leads to catharsis. It is a cleanup exercise. All emotions, you throw them out in the bin. The learners get it out of their head, reorganize themselves, and ultimately, there's a pleasant and lasting impression. So the process of reflection in response to the emotion of the teachers is also affects the teachers.
So how does it help us as teachers? हमें किस प्रकार से ये मदद करते हैं? हम, जैसा मैंने शुरू में कहा था, जीवाश्म बनने से बचते हैं, हम जीते जी मरने से बचते हैं, हम नई चीजें सीखते हैं, नए आइडियाज को आगे लेकर आते हैं। हमें लगता है मैं आज 58 वर्ष की उम्र में कोविड का शिकार मलय नीरव अपने दोस्तों से बात करने के लिए कल रात से बैठकर ये सारी चीजें बना रहा था अपने आप की। मैंने, मोबिन ने मुझे कहा था कि आप करिए, मैं कोई अपनी तारीफ नहीं कर रहा, लेकिन मुझे वो एक्साइटमेंट थी, मैं चाहता था आपसे शेयर करूं कि कुछ भी असंभव नहीं, ये कर सकते हैं हम। और ये दोहरी प्रक्रिया है, सीखने की, बताने की। क्लासरूम अब एक डिफ्यूजनरी प्रोसेस का एक हिस्सा बन गया है और इसलिए इसमें सिनेमा का की बहुत बड़ी भूमिका है। और अब देखिए आप ये छोटी सी क्लिप और इसकी प्रासंगिकता मैं अभी आपको बताऊंगा। भाग मिल्खा भाग से। हाँ जी, तेरा मिलकू भाई, कोई पूछ पूछ नहीं। मुबिन की इजाजत से एक छोटी सी फिल्म क्लिप और। जी सर, प्लीज। तो देखा आपने किस तरह से भावनाएं और उन भावनाओं के सहारे उभरते चित्र रैशनल थिंकिंग को चैलेंज करते हैं, शिक्षा में किस प्रकार से वो अपनी भूमिका निभाते हैं। और अब हम निष्कर्ष के तौर पर बहुत जल्दी से आपको ये बताते हैं कि शैक्षणिक उपकरण के रूप में सिनेमा के क्या लाभ हैं। बहुत ही जल्दी जल्दी बताते हैं आपको। सबसे पहला कि जो क्लिप्स को देखकर एक एक्सप्रेशंस हमारे आते हैं उन क्लिप्स में, उनको देखकर हमारे इमोशंस, हमारी भावनाएं किस प्रकार से उत्तेजित होती हैं, उत्प्रेरक का काम करती हैं ये फिल्में। और चाहे कोई भी विषय हो, चाहे वो मेडिकल साइंस हो या हिस्ट्री हो या लिटरेचर हो या फिलॉसफी हो, इट बिकम्स रेलेवेंट बिकॉज इट इज अ कैटालिटिक फैक्टर फॉर एक्सप्रेशंस। देन इट ओपन्स अप न्यू अरेनास फॉर क्वेश्चंस, डिस्कशंस, इंटरप्रिटेशंस व्हिच कैन नॉट टेक प्लेस इन सच अ मैनर in any other mode, mind you. I have tried it out. You try it out and you will see. The understanding and comprehension of the students improve.
उनकी समझ बेहतर होती है. क्लासेस टर्न इनटू वर्कशॉप्स वेयर एक्सचेंज ऑफ आइडियाज टेक प्लेस मोर स्मूथली. वर्कशॉप की तरह हो जाता है, कार्यशाला बन जाती है क्लास. और इलस्ट्रेटेड टॉक्स जो होते हैं, जिनको हम चित्रों के माध्यम से, इमेजेस इमेजरी के माध्यम से लेक्चर्स जो देते हैं, उनके एक परमानेंट इंप्रेशन होती है, लास्टिंग इंप्रेशन. उनका एक ऐसा प्रभाव पड़ता है, बोथ स्टूडेंट एंड टीचर्स गेट अफेक्टेड, शिक्षकों पर भी छात्रों पर भी, जो किसी और माध्यम के सहारे मुझे नहीं लगा कि हो पाएगा. और उसके बाद शिक्षक जब ये जानना चाहता है कि जो मैंने किया उसका कितना असर सीखने वाले के दिमाग पे हुआ, उसको जानने का इससे अच्छा कोई तरीका नहीं. ये मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं, अपने अनुभव से कह सकता हूं. और इंटरैक्टिव टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में दिस डिपिक्शन बिकम्स अ पॉइंट ऑफ रेफरेंस, एक चित्र बन जाता है वो पॉइंट जिसको दिखाकर आप सब कुछ बता देते हैं. जहां भाषा की कोई दीवार नहीं होती, जहां भाषा मैटर नहीं करती, वेयर इमेजेस आर पावरफुल विदाउट अ लैंग्वेज मे बी आर्टिकुलेशन बिकम सिंपलर. एंड देन फाइनली अ प्रॉपर फीडबैक प्रोसेस इज ऑल्सो वन ऑफ द नेचुरल आउटकम्स ऑफ दिस एक्सरसाइज. लड़के आपको बताते हैं किस तरह से क्या सीखा हमने. So learning outcomes can be assessed and evaluated in a better way, in a more participatory process, right? So this is where I have tried to summarize it for you very quickly. And I wish I had a little more time, but with that, with this scene here, I wish to finish my presentation. तुम अपनी बेताबियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो तुम, नजर में ख्वाबों की बिजलियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो तुम, हवा के झोंकों के जैसे आजाद रहना सीखो, तुम एक दरिया के जैसे लहरों में बहना सीखो, हर एक लम्हे से तुम मिलो खोले अपनी बाहें, हर एक पल एक नया समा देखे ये निगाहें, जो अपनी आंखों में हैरानियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो तुम, दिलों में तुम अपनी बेताबियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो तुम. थैंक यू वेरी मच सर. इतना खूबसूरत और इतना सुंदर प्रेजेंटेशन था सर. और अगर आपकी इजाजत हो तो हम कुछ सवाल ले लें सर. आपने तो बिल्कुल सवाल के बिना तो सब अधूरा है. कई कमेंट्स भी आ रहे हैं सर. जैसे ये राजलक्ष्मी जी, इन्होंने सबसे पहला सवाल किया है. ये कह रही है, थैंक यू फॉर अ वंडरफुल प्रेजेंटेशन, कैन यू प्लीज शेयर अ फ्यू की रीडिंग्स ऑन द क्लिप टीचिंग मेथड. क्लिप टीचिंग मेथड्स, ओके. आई विल कैन आई शेयर इट विद यू जुबिन एंड मुबिन, एंड यू कैन पास इट ऑन टू हर अ लिटिल लेटर. So that I can take more questions and then I will share it with you. Okay. Sir, can you share your email ID? Is it okay with you? Yes, yes. Please feel forward free to your colleagues. I'm so happy and glad. Sure, 200 odd people are here. I'll be too happy to answer your mails. Please write to me on malayneerav@gmail.com. That is my private email ID. MALAYNEERAV. malayneerav@gmail. I'll send you all the readings because I want to save time for others to clear their doubts if they have any. Yes, sir. In line of another, the question is by Dr. Avik Bhattacharya. Ye poochte hain, you showed a scene from the film Sholay. Now, in Sholay, both Jay and Veeru are criminals at large, but at the end, only Jay dies.
Viru gets away. Can we call this a poetic justice? What kind of pedagogical effect do you think it will have on students? Okay. Now, here, what I wanted to tell you is that we are not going into the abstractions here. These are the simple stylistic features where the colors, the imageries, they matter more than what is going to happen. I showed this clip to you as against a clip from Bazaar. That was a clip where the student is forced to think, why is it that this mother is insisting? She is saying, well, we are from an above family. We don't allow our daughters to work, but you get married to an old man, go there and get you a lot of money. I have no other business to do. Mm-hmm. Now that is one. Here, you are not looking at things. Sholay is a hit, not because of the abstraction. Sholay is a hit because of the audio visuals, the impressions that you get because of the Budhiya Chakki piecing. And yahan se so so bil loot jab bachcha rota hai, maa kehti hai, beta so jao, warna Gabbar Singh aa jayega. So this is where, what we are trying to show, it is not a pedagogical impact of the film that you are showing. What I was trying to tell you was that simple stylistic features can be used to make an impressionist mind understand what you are trying to say better. I'm only talking about aesthetics and its various forms. How do they affect it, right? I hope I have answered your question. Ji sir. एक और क्वेश्चन है अखिल कुमार जी का है डॉक्टर अखिल कुमार ये पूछते हैं हाउ वी कैन लर्न एंड टीच विद द हेल्प ऑफ सिनेमा वेरी एंड ही आल्सो सेज इट वाज अ वेरी एंथुसियास्टिक वे टू प्रेजेंट योर पीपीटी सर बेस्ट एंड काइंड ऑफ यू सर हाउ कैन वी लर्न एंड टीच विद द हेल्प ऑफ सिनेमा दिस इज द क्वेश्चन ओके फर्स्ट ऑफ ऑल एज आई टोल्ड यू राइट इन द बिगिनिंग दैट As a teacher, we need to update ourselves. And updation doesn't only mean reading more. Updation also means ability to think as widely as we can, getting our spectrum of thoughts as wide as we can, broadening it. And how do we do it? We do it, suppose I show you a film. I mean, take any clip that I have shown you here. Take any clip which you remember. I want to ask the questioner, tell me about any clip that you remember from here. बताइए कोई clip जो आपको इसमें से याद हो. सर आप अगर मुझसे मैं आपको example मैं आपको अपने आप दे देता हूँ example. मुझसे अगर आप पूछ रहे हैं सर तो बाजार बाजार का जो आपने क्लिप मुझे वो साहिर का वो शेर याद आता है गीत से कि औरत ने जन्म दिया मर्दों को मर्दों ने उसे बाजार दिया तो और ये ऐसी फिल्म थी देखिए ये एक ऐसी फिल्म थी जिसमें नसीरुद्दीन शाह एक डायलॉग बोलते हैं बहुत छोटे से मैं बता के कहता हूँ और वो आपके सवाल का जवाब दे देगा वो एक सड़क पे शराब पीकर खड़े हैं और वो जब बोली लग जाती है लड़की सुप्रिया पाठक की शादी तय हो जाती है तो चिल्ला कर नसरुद्दीन कहते हैं क्या चाहते हो तुम लगाओ बोली 10,000 5,000 3,000 1,000 मुफ्त रोए कांप जाते हैं उस समय तो जब आप स्टूडेंट्स को एक फिल्म की तरह एक फिल्म को दिखा रहे हैं तो एक शिक्षक के रूप में भी आप एक ऑडियंस का हिस्सा बने हुए आप दर्शक बने हुए हैं जब आप दर्शक बने हुए हैं तो आपका जो ये सोचने की जो शक्ति है जो परिदृश्य है ये पूरा उसका ऐसा विस्तार होता है कि उससे आपको समझने में अपने आप को और समझाने में आसानी होती है नए आयाम खुलते हैं आप नई चीजें लेकर सामने जाते हैं जो आपके सामने होते हैं उनको ऐसा लगता है कि ये व्यक्ति अपने आप से भी एक डायलॉग कर रहा है मेरा शिक्षक अपने आप से एक डायलॉग कर रहा है ये इंटरैक्शन जो होता है ये जो डिस्कशन होता है विचारों का जो आदान प्रदान होता है उसमें एक बच्चा कहता है तुम कहोगे कल चलो मैं आज कहता हूं हर मुसीबत को नजरअंदाज करता हूं वो बच्चा जो आपकी क्लास में बैठकर यही सोचता रहता है
कि मैं सवाल पूछूं कि ना पूछूं, जब तक दूसरा कोई पूछ लेता है तो कहता अरे यार मैंने क्यों नहीं पूछा, ये तो पूछ चुका, मैंने भी यही पूछना था। इस तरह की जो चीज है जब आप इसको यूज करते हैं पेडागॉजिकल टूल के रूप में, जब आप चित्र को यूज करते हैं, क्लिप्स को यूज करते हैं, इस मेथडोलॉजी को अडॉप्ट करते हैं, तो आप खुद भी सोचते हैं, आप इनोवेट करते हैं, आप नए शिक्षा और शिक्षण के नए आयाम ढूंढते हैं, एक नई प्रयोगशाला में आप प्रवेश करते हैं। ये वो कोई अंधी कोठरी नहीं है कोविड की तरह, जहां आपको पता नहीं कि अब क्या होगा। आपको पता है क्या होगा, क्या हुआ है, क्या लिखा गया है, लेकिन समझने वाले को कैसे इसको बेहतर ढंग से समझाना है, ये प्रयोग तो हमें करने हैं ना। इसी को मैंने शुरू में ही परिवर्तन का नित्यत्व कहा था। कॉन्स्टेंट, द ओनली कॉन्स्टेंट दैट दिस वर्ल्ड हैज नोन इज चेंज, रेसिस्टेंस टू चेंज। ये जो इनर्शिया है, ये जो जड़ता है, ये आपको जड़ बना देती है, ये जीवाश्मीकृत कर देती है, ये आपको फॉसिलाइज कर देती है। इस फॉसिलाइजेशन से उबरने के लिए जरूरी है कि आप अपने मानस में, अपनी मस्तिष्क में नई भावनाओं को जगह दें, नए प्रश्नों को लेकर आए, नए प्रश्नों के नए उत्तर ढूंढें, छात्रों से ढूंढवाएं, खुद ढूंढें। इतना मजा आएगा कि मैं आपको बता नहीं सकता। अगर मेरे पास कभी आपने दोबारा बुलाया तो मैं आपको अपने क्लास में जो स्टूडेंट्स के साथ मेरी बातचीत हुई है, जब चित्रों को दिखाकर उनका जो सीखने की ललक बढ़ी है या क्या छाप उन पर छूटी है, उसकी चर्चा जब मैं आपसे करूंगा तो फिर उसके बाद। नहीं सर बिल्कुल, और हम लोग इसका इंतजार रहेगा हम लोगों को आगे भी। अभी 10 मिनट है तो मुबीन कुछ और सवाल ले लें हमें भी। अच्छा हाँ सर, कुछ जल्दी, काफी सवाल तो सर काफी आ रहे हैं, कमेंट्स भी आ रहे हैं, तो मैं कोशिश करती हूँ मैं जितने सवाल टाइम बाउंड ले सकती हूँ। सर ये सवाल है राशि मिश्रा जी का, उन्होंने हैंड रेज भी किया था, बट आई विल जस्ट रीड आउट द क्वेश्चन। सर कैन यू प्लीज कमेंट ऑन द साइकोपैथोलॉजी एस्पेक्ट, लाइक how mental health and psychotherapy are portrayed in films? You want me to repeat it, sir? No, it's all right. This okay. is my favorite subject. I'm working on something called emotional wellness index these days. Wonderful, sir. I'm working on that only, and I have done a questionnaire for students. You see, what I was trying to tell you was that, do you remember that little scene from Tare Zameen Par, where the father is met Aamir Khan and he is going back and he sees a child, the child there standing below the stairs? Yes. Just try and recall that. Yes. The word mental illness has been so roughly, so badly used in this world of ours, right? First of all, let us not call it mental wellness. Let us call it emotional wellness. The moment we call emotional wellness, we are into this topic that I have chosen for you today. We are into aesthetics, we are into emotions, we are into reflections. And here you can try. I have a student in my first year who joined 2 colleges of Delhi University and finally has got admission here. He suffers from bipolar disorder. It is a very dangerous thing to have him here because he has terrible mood swings. Now, I have used this medium, the clips, to not only make him understand, but also to take his reactions out in a manner in which you can be of some help for him. A teacher is not only a teacher, he's also a mentor. वो पथ प्रदर्शक भी है, वो हैंड होल्डिंग फिंगर को पकड़ के चलने वाला माँ बाप दोनों है। तो जब शिक्षक के साथ इंटरैक्शन से, इन पिक्चर्स के माध्यम से स्टूडेंट के अंदर ये विश्वास पैदा होता है कि मैं जो माँ बाप से बात नहीं कह सकता वो इससे कर सकता हूँ, वहीं से उसके सो कॉल्ड मेंटल इलनेस का इलाज शुरू हो जाता है। वहीं से वो विश्वास करना सीखता है, उसको वो आंचल मिलता है अपनी माँ का,
जो उसे ऐसे नहीं मिला था, क्योंकि उसको मोहल्ले के लोग उस बच्चे को पगला मिर्गियोना कह के तो ये बड़ा सशक्त माध्यम है मेरे भाई. इट इज अ वेरी पावरफुल मीडियम especially for those who are the quieter ones, who don't speak out, जो घुट घुट कर जी रहे हैं, जो अपनी भावनाओं को व्यक्त नहीं कर सकते, उनको जब आप अभिव्यक्ति का एक माध्यम देते हैं सामने उनके, तो वो अचानक से ऐसा उभर कर उनमें से सारी बातें बाहर आती हैं, जो जो एक कवि का होता है ना, spontaneous overflow of powerful feelings, वो सामने आता है. जी अगला सवाल ले लें, अभी तो 5 मिनट है तो एक दो सवाल. बहुत खूबसूरत नीरव जी, और मैं कुछ कमेंट्स भी आपके साथ शेयर कर लूं. डॉक्टर विनय विकास जी हैं, वो कह रहे हैं एक्सलेंट, वेरी एनर्जेटिक. लाजपत राय जी हैं, वो कह रहे हैं बेहद खूबसूरत प्रस्तुतिकरण. इसके साथ मैं एक सवाल भी ले रही हूँ सर. कृष्णमूर्ति जी हैं, ये पूछते हैं विद इन एवरी टीचर देयर इज अ विलेज स्कूल मास्टर ऑफ ओलिवर गोल्डस्मिथ्स पोएम. What I expect for my son or daughter, I should provide for all the students in my class. Krishnamurti ji keh rahe, sir, please comment on this observation. R. Krishnamurti ji, ye Uti se hai, bahut khoobsurat jagah. Win, I lost your voice in between. Can you repeat the last part bit? Last bit, please. Yes. Yeah, he's asking, can you hear me now, sir? Yes, I can. कृष्णमूर्ति जी कहना चाह रहे हैं कि व्हाट आई एक्सपेक्ट फॉर माय सन और डॉटर आई शुड प्रोवाइड फॉर ऑल द स्टूडेंट्स इन माय क्लास. सर प्लीज कमेंट ऑन दिस ऑब्जर्वेशन. ही इज फ्रॉम उटी. कृष्णमूर्ति जी, व्हाट अ ब्यूटीफुल ऑब्जर्वेशन फ्रॉम यू, बट आई वुड ट्राई टू टर्न इट अपसाइड डाउन. व्हाट आई डोंट एक्सपेक्ट फ्रॉम माय सन एंड डॉटर, व्हाट आई एम गिविंग टू माय सन एंड डॉटर, आई एम नॉट एक्सपेक्टिंग. What I want to give to my son and daughter, how about giving the same to other students of the class, assuming that I'm not sounding too patronizing for them, ki main usko kahun ki main to tumhara baap hu bete, wo mere se 2 saal chota hai, jab maine padhana shuru kiya tha, mujhdari bhi nahi thi, 21 saal ki umar thi, hindu college mein sabse pehle 4-6 mahine padhaya tha, to main usko ye keh nahi keh sakta ki main to tumhare baap dakhil hu, ye hai wo hai. तो कैसे, हाउ डू यू डू इट मिस्टर मूर्ति, हाउ डू यू डू इट? यू डू इट बाय डूइंग द एक्सपेक्टेशन सेटिंग इन योर फर्स्ट क्लास. एक्सपेक्टेशन सेटिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. यू मस्ट टेल द स्टूडेंट्स व्हाट कैन दे एक्सपेक्ट फ्रॉम यू. दैट इज वेयर दैट आर्ट ऑफ गुड टीचिंग लाइज. एंड ऑल्सो यू मस्ट आस्क देम व्हाट डू दे एक्सपेक्ट ऑफ यू. Because you as a teacher are there to get the best out of them. That is the end goal. That is the be all and end all of everything. How to get the best out of the students. How to give the best will depend on how to get the best out of them. Right? When I teach in a college, I'm very sorry to say this, but very quickly, let me give you an example. I teach in a college where we thought the class would be divided into two parts. Why? Because one, where 98.5 is the cutoff, other where 87.5 is the cutoff, because there's a minority reservation here. We thought there would be people of two different categories. We would be having tremendous problem in trying to talk at the same plane. But let me tell you, it was the biggest myth which gets exploded when you go to the classroom. So your son and daughter and your students don't really matter. What matters is, how are you able to give the best to them by getting the best out of them? It should be a two-way process, give and take. Diffusionary influence is the way out. Thank you. How beautifully put, sir. Itni khoobsurti se aapne is baat ko tak pahunchaya. Sir, I think I'll just take one last question. Yes, please. This is by Dr. Yeah. Sir, are you okay with this, sir? Ek question le lu main. Sure. Okay. कुछ भी ले लीजिए, लेकिन ज्ञान जी वहीं से घंटी बजा रहे हैं कि हो गया 4:30. नहीं, मेरे गुरुवर गिरीश्वर जी आ चुके हैं वहाँ पे. गिरीश्वर जी आ चुके हैं, मैंने देखा. इसलिए जल्दी क्वेश्चन ले लो, मुझे जल्दी से.
जल्दी से ले। अच्छा सर, अच्छा ये लास्ट क्वेश्चन है, ये सचिन माने जी है, ये पूछ रहे हैं, ब्यूटीफुल सेशन, थैंक यू सर, व्हिच बुक्स वुड यू सजेस्ट टू स्टडी द स्टाइलिस्टिक पार्ट ऑफ द मूवी? ओके, दिस इज अगेन समथिंग फॉर व्हिच I'll send you the bibliography. Yes, sir. Yes, sir. I've not given right. If I start dictating you right now, it'll take a lot of time. I've said it. It was the first question. I promise you, you will have it very soon. Thank you, sir. Thank you so much. And I think with that, we come to the end of this wonderful and beautiful session. And sir, before I convey my thanks to Dr. Malay Neerav, जिन्होंने ऐसी सिचुएशन में भी इतना खूबसूरत समा बांधा और हम लोगों को मंत्रमुग्ध कर दिया इतने अच्छे सीन्स और इतने अच्छे प्रेजेंटेशन के साथ, और कई चीजें सबसे बड़ी बात होती है एहसास की, और आपने हमें सोचने के लिए मजबूर किया एहसासों के साथ, टीचिंग में वो बहुत एक इम्पॉर्टेंट चीज है. तो सर, ऑन बिहाफ ऑफ द ऑर्गेनाइजिंग कमिटी एंड माई Principal Sir, Honorable Dr. Gyanto Jha Sir, as always, he's always there, his presence is there, his inspiration is there. So I'd like to thank Dr. Malay Neerav Sir for just giving so much time, and I wish him best of health. Take care, Sir, and thank you so much. Very much. एक पंक्ति अंत में बोलूँगा मलय भाई. जी. आपने मेरे आग्रह को माना और कोविड की बीमारी के बावजूद जिस तरह से आपने व्याख्यान दिया, मैं अभिभूत और आभारी हूँ, बस इतना ही. और जो जो शेष रह गया, जो आपकी इच्छा है, हम लोग मैं प्लान कर रहा हूँ आगे जो एजुकेशन को लेकर के, शिक्षा को लेकर के और शिक्षा के बदलाव को लेकर के एक रिफ्रेशर कोर्स, तो उसमें एक आपका सत्र रखेंगे नई तकनीक के साथ, कैसे सिनेमा को तकनीक के रूप में हम इस्तेमाल करें. बहुत बहुत धन्यवाद आपका. थैंक यू सो मच. बहुत धन्यवाद. थैंक यू सर. विनीता मैम, ओवर टू यू. यस, आई हैव जॉइन. थैंक यू मुबिन. ओके जी मैम.